ना। हाँ जी, अपने पास गाड़ी आई है ओरा, इसमें चीची की आवाज़ आती थी, तो मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, इसकी बेल्ट कट चुकी है, जिसके कारण गाड़ी में चीची की आवाज़ आती थी। अगर आपकी भी गाड़ी 70-80 हज़ार किलोमीटर चल गई है या इससे ज़्यादा, तो ये बेल्ट को ज़रूर चेक करवा ले। अगर ऐसी कंडीशन में आपकी गाड़ी की बेल्ट है तो बेल्ट को चेंज करवा ले। ये हुंडई की ओरिजिनल बेल्ट डाल रहे हैं हम, हुंडई की ओरा गाड़ी है। तो बने रहिए वीडियो में, एंड तक दिखाते हैं कैसे इसको डालने का प्रोसेस है। रोक दो वीडियो। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।